कि मरीज हमको दवाएं बताने लगते हैं। मरीज हमको दवाएं बताने लगते आए, देखो कितनी मजे की बात है कि मरीज हमको दवाएं बताने लगते हैं। बुरा वक्त हो तो सब आजमाने लगते हैं। और नए अमीरों के घर कभी मत जाना, नए अमीरों के घर कभी मत जाना। ये हर एक चीज की कीमत बताने लगते